लगा हाथ और ये दिन हम यहाँ कुत्ता बन गए होते। खिलवाड़ कर रहा भाई ये तो। गाड़ी फंसनी नहीं चाहिए वरना लुक पूरा ख़राब हो जाएगा। हट जाओ, हम फ्लो बना रहे थे, सब बीच बीच में आ रहे हैं, लेकिन बढ़िया दिखेगा, अब लगेगा अभी बीच बीच में इसमें वो होगा, फास्ट स्लो होगा, करोगे ना सब इसमें बढ़िया रहेगा। यहाँ की बहुत प्यारी आई है। फिसलती बहुत तेज गाड़ी। तुम्हारी स्कूटी उस दिन हमारी यहाँ अच्छी खासे लौड़े लग के रहे। ब्लॉग बन नहीं आगा यहाँ अच्छी मुड़ती गाड़ी। अब उस दिन हम दाने फिसल गए थे यहाँ। टायर भी बहुत गंजा है ना इसका, बात ही